आपको एक बहुत ही अद्भुत जड़ी बूटी ऐसे ही प्रकृति में बिखरी पड़ी है, आपको उससे अवगत करवाता हूँ। ये देखिए, ये है कंटकारी। संस्कृत में इसे कंटकारी बोलते हैं, हम छोटी कटेली भी बोल देते हैं इसको। इसका प्रयोग अस्थमा में, ब्रोंकाइटिस, नज़ला, जुखाम यानी कफ प्रदान रोगों में इसका प्रयोग किया जाता है। इसका अवलेह बना करके और भिन्न भिन्न रसभस्म आदि का प्रयोग करके इससे एक अवलेह निर्माण किया जाता है, जिसके प्रयोग से आप श्वास रोग से निजात पा सकते हैं। इसके मैं आपको पुष्प दिखलाता हूँ। ये देखिए, यह है पर्पल कलर के इसके पुष्प हैं और ये इसका फल है। इसका पत्ता पत्ता, फल फूल सब कांटों से भरा रहता है, किंतु ये प्रकृति का अमूल्य उपहार है, जिसके कारण आप श्वास रोग यानी कफ जन्य रोगों से निजात पा सकते हैं। ऐसी ही अद्भुत औषधियों से आपको अवगत करवाते रहेंगे। धन्यवाद।